सो गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू चैनल। जय श्री राम। होपफुली आप एकदम बढ़िया होंगे, मैं भी एकदम बढ़िया। और जूरे में भाई बारिश हो रही है ज़बरदस्त। सामने का हाल एक बार आप चेक कर लो, ऊपर का। उधर तो स्नोफॉल होती है, इधर भी ऊपर स्नोफॉल होती है लेफ्ट साइड पे। जहाँ हम हैं ये डाउन में है, तो यहाँ बारिश हो रही है। बाइक्स अपनी उधर पार्क दें। आज जहाँ तक है बारिश में ही निकलेंगे, लेट नहीं कर सकते। देखते हैं क्या सीन होता है। सो गाइस, अभी हम लोग कर रहे हैं ब्रेकफास्ट। मैं खा रहा हूँ समोसे, प्रशांत भाई खाएंगे थाली। बाइक्स हमारी ऊपर ये पार्क्ड दिख रहा है टायर। मैं क्या खाऊंगा, पूरे भीगी पड़ी हैं बाइक्स। इनका तो सामान भी भीग गया। रात को तिरपाल लगी थी, लेकिन तिरपाल हट चुकी थी। अभी सामने दुकान थी, अच्छी बड़ी, बहुत बड़ी दुकान थी, तो वहाँ से हमने प्रशांत भाई ने तो एक जैकेट लिया। मैंने एक जैकेट और 2 लोअर लिए हैं फर वाले। ब्रेकफास्ट करते हैं और फिर आगे खींचते हैं। जाना 100 किलोमीटर है, लेकिन वो 100 किलोमीटर बहुत भारी पड़ेगा। एक तो बारिश, ऊपर से आगे स्नो है। गाइस, बहुत डिफिकल्ट पैच आया था, एक बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट पैच आया था। दिखाऊं, ये यहाँ से लेके पूरा ये कीचड़ कीचड़ है, और कीचड़ भी लगभग ऐसे 7-8 इंच इतनी गहरी कीचड़ है। बाइक का टायर बहुत नाच रहा है, ब्लैक आइस से ज़्यादा कीचड़ पे नाच रहा है, लेकिन बाइक लकीली अच्छा परफॉर्म कर रही है। घर से आए थे, सिर्फ ये बैग आया था। ज़्यादा टाइम एक ये है, जिसमें खाने पीने का है, मैगी वैगी, और ये जो कपड़े लिए थे वो है। ग्लव्स भीग चुके हैं, जूते भीग चुके हैं, जो दूसरे जूते हैं वो भीगे पड़े हैं, लेकिन कोई नहीं, एडवेंचर करने में मज़ा आ रहा है। सो गाइस, अब चलते हैं यहाँ से आगे। बहुत ख़राब पैच था भाई साहब, बहुत ख़राब पैच। स्टैंड रह गया नीचे, हो गया। लगभग 8-9 इंच कीचड़ थी। बाइक इतना ज़्यादा शक्ल कर रही थी, इतना ज़्यादा पूछो मत। अब कुछ ही किलोमीटर पे ब्लैक आइस चालू हो जाएगी, कुछ तो है नहीं खैर। अभी यहाँ से 50-60 किलोमीटर पे ब्लैक आइस स्नो चालू हो जाएगी। नज़ारे एक नंबर है, नज़ारों में कोई कमी नहीं है। नज़ारे बहुत प्यारे, बहुत सुंदर नज़ारे। ग्लव्स गीले हैं, शूज़ गीले हैं, जो लोअर पहना है वो भी थोड़ी देर में गीला हो जाएगा। ऊपर जैकेट में रेन पैंट थी तो बच गए, मतलब रेन जैकेट थी तो बच गए। हो रही है अब स्टोन पेल्टिंग बोल लो या जो मर्जी बोल लो, और ऊपर हुई है लैंडस्लाइड, दिख रही है बारिश की वजह से। भाई साहब कितना पानी है, शुक्र है कोई गड्ढा नहीं था, नहीं तो लग जानी थे। तो गाइस, आरी के शोरूम पर हो गए थे, भाई की बाइक का हैंडल टाइट करवा चुके हैं। ये लोग कह रहे हैं कि आगे नारकंडा का जो रास्ता बंद कर दिया है, वहाँ पे घुटने घुटने तक बर्फ़ है, लगभग 1.5 फुट के आसपास बर्फ़ है। मौसम यहाँ पे भी बिगड़ चुका है और ज़्यादा। ऊपर पीक्स पे तो स्नोफॉल हो रही है, यहाँ पे होगी नहीं होगी, कब होगी कुछ आइडिया नहीं है। यहाँ से निकलते हैं, आगे से आगे बैरियर लगे हुए हैं, यहाँ से लगभग पता नहीं कितना किलोमीटर, तो वहाँ से डाइवर्ट होके दूसरा रोड निकल जाएगा। देखते हैं आगे क्या रहता है, अपडेट करते हैं आपको। हाथ सब गीले हैं, ये देखो। वाटरफॉल भी देख लो छोटा सा, और हाथ सुन्न हो चुके हैं। इससे ज़्यादा बेटर भाई साहब वो माइनस टेम्परेचर वाले थे, जो हाथ सुन्न हो रखे थे ना, हाथ पैर जो सुन्न हुए थे माइनस में, वो ज़्यादा बेटर थे इस वाले से।
इसमें सर गीला होके ना बहुत परेशानी होती है, ठंड भी इसी में चढ़ती है। हाँ से यहाँ से लगभग 20 किलोमीटर रह चुका है। अभी देखते हैं कितना टाइम लगता है। रास्ता तो वही है, गोल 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 जलेबी वाला, लेकिन ऐसी कोई दिक्कत आ नहीं रही चलाने में। बाइक बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रही है, टायर्स बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं दी अब तक। बेटे पानी भरा हुआ है। लोग देखते हैं ना ऐसे, मतलब ऐसे देखते हैं ना जैसे कहीं दूसरी दुनिया से एलियन से आ रखे हों इस मौसम में बाइक से। गर्मियों में जाते हैं, विंटर स्पीति बहुत कम लोग करते हैं वो बाइक से। दूसरा बारिश में रेन पैंट है नहीं, रेन कोट ऊपर जो है वो भी कुछ और घंटे की झेल पाएगा, क्योंकि गर्दन के पास से पानी अंदर जाना स्टार्ट हो चुका है। थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं, सॉरी, बहुत थोड़ा सा पानी अंदर जाना चालू हो चुका है। लेकिन रोकने का कोई फ़ायदा है नहीं, तो भगाने पे ही है। सेंध से रास्ता कट जाएगा, वहाँ देखते हैं, वेट करना पड़ेगा मेरे को, क्योंकि प्रशांत तो बहुत पीछे है, प्रशांत भाई, तो उनका वेट करना पड़ेगा। हाँ, बारिश रुकने का नाम ही नहीं ले रही, रुकेगी भी नहीं आज बारिश। आज वेदर फोरकास्ट में पूरी दिन पूरी रात, कल सुबह 3-4 बजे तक है बारिश। हाँ, सो गाइस फाइनली वी आर इन क्लाउड्स। ये फॉग नहीं है, ये क्लाउड्स हैं। नीचे से दिख रहे थे इसलिए मैं इतनी श्योरिटी से कह रहा हूँ कि ये क्लाउड्स हैं, ये फॉग नहीं है। हम इतनी हाइट पे आ चुके हैं कि क्लाउड्स में हैं। और सेज से हमने पुलिस वालों से बात करी तो उन्होंने बोला कि चले जाओ, अगर आगे चेक पोस्ट पे आपको मना करें तो आप वहाँ रुक जाना या फिर वहाँ से वापस आ जाना, तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर चेक पोस्ट से उन्होंने जाने दिया तो ठीक, नहीं जाने दिया तो इसी रास्ते से वापस जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, मौसम है खराब लेकिन मज़ा तो आ रहा है। बुम बुम बुम, ए चल मेरी रानी, जाना किधर। इस बादलों के बीच में कुछ ज़्यादा ही आ गए। यहाँ से 100 का 50 भी नहीं, 20 मीटर के आगे कुछ नहीं दिख रहा। विजिबिलिटी 0 है। चलो, नया एक्सपीरियंस है। ओ बाबा, तो कुछ दिख ही नहीं रहा बाबा रे। प्रशांत के लिए थोड़ा वेट करते हैं। वो भाई बाइक थोड़ी धीरे चलाते हैं, दिखता कम है उन्हें थोड़ा सा, कोई नहीं, थोड़ी स्लो चलाएंगे। हाँ, तो ज़्यादा सही रहेगा, तो इनको ना देखने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। वो मेरे को भी रही है, लेकिन ऐसा कुछ मेरे को खास नहीं हो रही। मैं आगे लेता हूँ उनसे। मेरे भरोसे आते रहेंगे आराम आराम से। विजिबिलिटी वापस से 0 हो चुकी है। बीच में थोड़ा सा पैच आया था जहाँ थोड़ा सा दिख रहा था साफ, अब वापस से विजिबिलिटी 0 हो चुकी है। खैर ऐसा नहीं है कि चल नहीं रही,
40 की स्पीड लिमिट है। हाँ भाई, इस कोहरे में तो 40 की स्पीड लिमिट में ही चलेगी, उससे ज़्यादा नहीं चलेगी यहाँ। अब देख लो, जिन बादलों के बीच में से हम चल रहे थे ना, अब उनसे ऊपर आ चुके हैं। राइट साइड पे आपको दिख रहे होंगे मेरे को। आगे कोई टर्न आएगा उस साइड का, फिर दिखाता हूँ मैं। लुधियाना पहुंचा ना तो हीटर मिल जाएगा, हीटर के आगे बैठेंगे। दिखे बादल? एक सेकेंड, एक सेकेंड, दिख रहे हैं? ऐसा व्यू इतना प्यारा आ रहा है ना यहाँ से, इतना प्यारा व्यू आ रहा है। बस ये है कि ठंड लग रही है, हाथ पैर सब गीले हैं। नारकंडा 12 किलोमीटर। नारकंडा पार करने के बाद तो कोई टेंशन है ही नहीं। मतियाना में अपना स्टे है ही, हीटर वहाँ मिल ही जाएगा, जूते वूते सब वहाँ सुखा लेंगे, वहाँ कोई टेंशन नहीं है। ये देखो, बारिश भी ना वो है, वो होती है ना एक किनमिन किनमिन वाली, थोड़ी थोड़ी होती रहती है, होती रहती है, होती रहती है। झरना, कंटिन्यू झरना है सुबह से। अगर एक बार तेज होके बंद हो जाए ना, फिर टेंशन नहीं है। फिर तो अपन क्या है कि एक जगह रुक के जब बारिश रुक जाएगी तो फिर आगे निकलते। बर्फ मिलनी चालू हो गई है। इधर काफी बर्फ पड़ी है, काफी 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 ज्यादा। एक तो सब भीगा पड़ा है। वैसे यहाँ साफ कर देते हैं बर्फ, ज़्यादा साइड नहीं चलती मशीन, उधर बहुत ज़्यादा स्नो होने पे चलती है। पर स्नो तो इधर भी है खैर, और अच्छी खासी है। लेकिन चल रही है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं दे रही। यहाँ तो स्नो ऐसी है जैसे स्नोमैन बना सको। साला दिख भी रहा होगा कुछ, तो बारिश हो रही है ना, ये सीन है। ये बर्फ सारी रात को पड़ी है। बेटे कितने बड़े बड़े पत्थर जैसे हैं बर्फ के। ओहो, ब्लैक आइस, ब्लैक आइस, काली काली आइस। लेकिन यहाँ टेम्परेचर अभी माइनस में होगा, क्योंकि पानी जमा हुआ है तो माइनस में ही होगा। ये आया पैच, खतरनाक।
यहाँ चेक करो बर्फ का सीन। कुत्तों को नहीं लग रही ठंड। बहुत बर्फ पड़ी है इधर तो। सही कह रहे थे, घुटने घुटने तक बर्फ है। ज़्यादातर तो नीचे गिरा दी इन्होंने बर्फ। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, कितनी नाच रही है। चलो पहले में है ना। पहला ही ठीक है भाई साहब, भाई साहब, भाई साहब। बेटे इतनी ज़्यादा, इतनी ज़्यादा। देख रहे हो भाई कहाँ पहुँच गए हम। आ रही है बाइक, बिना गिरे। ओके अरे चल जाएगी, यहाँ ब्लैक आइस नहीं है ना। दोनों हाथ कट रहे हैं भीगे हुए कपड़े में। भाई मेरे भीगे हाथ यहाँ भी है नीचे। सो गाइस, नारकंडा अभी यहाँ से 4-5 किलोमीटर है और यहाँ हैवी स्नोफॉल स्टार्ट हो गई है। फाइनली हम लोग पहुँच गए हैं। गिरे नहीं है, दिक्कत बहुत हो रही है। हाथ सुन पड़े हैं, पैर सुन पड़े हैं, लेकिन हम लोग अच्छी खासी स्नो में पहुँच चुके हैं। अच्छी खासी स्नो है भाई साहब, बहुत हैवी स्नो है। देख रहे हो। सो गाइस, स्नो फॉल हो रही है अब अच्छी खासी। गाड़ियाँ तो बढ़िया मक्खन भाग रही हैं। चल हमारी भी ठीक रही है। जहाँ ज़्यादा आ रही है स्नो वहाँ हम लोग एकदम ही धीरे कर लेते हैं। बाकी सब सेट है। हे भगवान, अच्छे से करवाओ सारी राइड। ओ भाई साहब, हेलमेट के अंदर बर्फ आने लग गई। हेलमेट बंद करो तो वाइजर पे बर्फ, हेलमेट खोलो तो हेलमेट के अंदर बर्फ। ओ बेटे, ओ बेटे टेटे, ओ बेटे टे। भगवान के आशीर्वाद से इस बर्फ पे ना दिक्कत नहीं आ रही चलाने में, क्योंकि ये ना अभी भुर भुर ही है। ब्लैक आइस पे आती है दिक्कत। ब्लैक आइस ये है नहीं तो दिक्कत इस पे आ नहीं रही ज़्यादा, बहुत थोड़ी सी दिक्कत आ रही है। सब एडवेंचर तो यही है। ओ बेटे, सबकी गाड़ियां ढकी पड़ी हैं बर्फ में। मेन डिफ़िकल्ट पार्ट अब स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे है थोड़ी ज़्यादा स्नो। देख रहे हो गाड़ियों के ऊपर कितनी कितनी है। तो पूरी ही बर्फ है, फुल ऑन बर्फ बर्फ।
ओ बेटी, ओ बेटी। साला रास्ता कौन सा है, देखते हैं अभी। सुबह यहाँ टहल रहा है नाच। चल मेरी जान, चल चल चल, एक बार पकड़ ले रोड, बस अब चलती रह। चल चला चल, चल मेरे साथी, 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 चल चला चल। डन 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 डन। आने दो डार्लिंग को। तो गाइस हम लोग दोबारा से नारकंडा में फंस चुके हैं। पहले फंसे थे काजा, अब फंसे हैं नारकंडा। दिखना कुछ, सब कुछ बंद हो चुका है। बाइक अभी छोड़ के गए थे, बर्फ में पूरी कवर हो चुकी है। अपनी भी हो गई, बुलेट भी हो गई फिर से कवर। जी भर के स्नो मिलेगी इस बार तो भाई साहब। तो गाइस अभी हम लोगों ने लिया है चाय का ब्रेक, चाय पीते हैं। बाहर हो रही है स्नोफॉल, हाथ एकदम जम चुके हैं, पैर भी एकदम जम चुके हैं, देखो बर्फ। सो गाइस हम लोग जा रहे हैं होटल। रोड पे तो था ही नहीं कोई, रोड से हटके देख लिया है। बर्फ ही बर्फ। स्नोफॉल तो काफ़ी हल्की हो गई है, लेकिन सारे में धुंध हो गई है इधर। सारे में इधर धुंध हो गई। स्नोफॉल हो रही है लेकिन बहुत हल्की हल्की हो रही है, हैवी वाली रुक गई। और ये प्रशांत भाई स्ट्रगल करते हुए, अभी तो भूरी है तो चढ़ गया। हाँ सो गाइस अभी हम लोग जा रहे हैं डिनर करने। जो रूम मिला है ना, मिला तो 1200 का है, लेकिन वो 200 रुपये वाला रूम भी नहीं है, इतना बेकार। थोड़ा बहुत साफ सुथरा है, लेकिन क्या करें, मजबूरी थी। आगे जा नहीं सकते थे, पूरे रोड पे बर्फ़ है, कपड़े गीले हैं। जो बाइक पे हैं उसमें भी शायद एक पेयर होगा सॉक्स का, अगर बाई चांस बचा होगा कोई सूखा तो। पूरे रोड पे देखो, चल चल के बर्फ़ ऐसी हो गई है कि इस पे चला नहीं जा रहा अब। भाई इधर से आओ, ठंड ऐसी लग रही है जबरदस्त। आराम से आना इधर से। देखते हैं अभी क्या खाते हैं। तो गाइस खाने में आया है थाली। थाली में है राजमा, कड़ी, दाल, और दाल की जगह हमारे पास ऑप्शन है न्यूट्री आलू का। थाली का प्राइस है 140 अनलिमिटेड। सो गाइस खाना वाना खा के आ चुके थे। सॉक्स ले आए हैं क्योंकि जो है वो भीग चुकी हैं। अब
सोने की तैयारी है। कल देखते हैं, कल कोशिश है दिल्ली लगाएं सीधा, बाकी सुबह के सुबह देखेंगे जैसी प्रभु की इच्छा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपना ध्यान रखना। मिलते हैं सीधा अगले ब्लॉग में।